हेलो एवरीवन, हेल्थी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ खांसी से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। खांसी का क्या कारण है, खांसी का लक्षण क्या है, कैसे इंडिकेट करे कि ये खांसी होने वाला है और इसका क्या उपचार है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा खांसी का कारण क्या है। खांसी का मुख्य कारण है प्रदूषण। सर्दी, जुकाम, फ्लू, एलर्जी एवं गले का संक्रमण होने से ये खांसी बढ़ जाता है। श्वसन प्रक्रिया में सांस संबंधित बीमारियों से भी ये खांसी तुरंत अग्र हो जाता है। इनके अलावा अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और फेफड़ों में संक्रमण के कारण खांसी का जन्म होता है। आयुर्वेद के अनुसार वात, पित्त व कफ बिगड़ने से भी खांसी का जन्म होता है। आइए हम जानते हैं कि इसका लक्षण क्या है। हम कैसे पता करें कि खांसी किसी व्यक्ति को होने वाला है। सामान्य रोग के भांति खांसी के लक्षण भी सामान्य होते हैं, जिनके गले में खुश्की, पीड़ा, आँख व नाक से पानी बहना, पेट का दुखना, हाथ पैरों में जकड़न, आवाज़ बैठना, कंटिन्यू कफ आना और सीने में जलन जैसा महसूस होना, तो ये सब समझ लीजिए कि उन्हें खांसी होने वाली है। अगर खांसी हो जाए तो उसके लिए उपचार भी हैं और हम उससे कैसे बचाव करें, आइए जानते हैं कुछ घरेलू उपाय, घरेलू उपचार। आइए जानते हैं। अमरूद। कफयुक्त खांसी में अमरूद को आग में भूनकर खाने से लाभ होता है। नारियल। सूखी खांसी में नारियल के दूध में 1 चम्मच खसखस का दूध और 1 चम्मच शहद मिला दें और रात को सोने से पहले पिएं। इस उपचार से रात भर खांसी नहीं होगी। जो ज़्यादा सिगरेट पीते हैं ये उपचार सेवन करें। नारियल का पानी और शहद मिलाकर, उन्हें रात भर खांसी नहीं होगी। अगला बड़ी उपचार, नारंगी। प्रतिदिन 1 गिलास नारंगी का जूस पिए, इससे खांसी ठीक हो जाती है। इसमें थोड़ा नमक या मिश्री डाल लें तो और ज़्यादा फायदा पहुंचाता है। अगली बड़ी उपचार, मौसमी के रस में आधा भाग गर्म पानी व भुने हुए जीरे का चूर्ण। मौसमी के रस में भुने हुए जीरे का चूर्ण और आधा गर्म पानी और सौंठ मिलाकर पीड़ित को दें, इससे खांसी तुरंत आराम हो जाता है। अगली बड़ी उपचार, पके हुए आम का गरम राख में भून लें, पका दें तथा ठंडा होने पर उसे चूस लें, खांसी तुरंत ठीक हो जाएगा। कच्चा आम को, जो कच्चा हल्का सा हो, उसे पका दें और उसे खा लें, वो उससे खांसी तुरंत आराम हो जाता है। अगला बड़ा उपचार मैं बताना चाहूँगा, अदरक। अदरक काफ़ी एक सहायक भूमिका निभाता है खांसी से आराम दिलाने में। आइए जानते हैं। 10 ग्राम अदरक का रस, 10 ग्राम शहद गर्म करके दिन भर में 2 बार उसे चाटें। यह खांसी के लिए एक रामबाण दवा साबित होता है। अगला बड़ा उपचार, 100 ग्राम अनार के छिलके ले लें, उसमें 15 ग्राम सेंधा नमक मिला लें और उसे गोलियां जैसा बना लें, छोटा छोटा, और 1-1 गोली दिन में 3 बार खाएं।
इससे खांसी में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आइए जानते हैं अगला, केले का शरबत। दिन में 2 बार पिएं, इससे पुरानी खांसी का बलगम निकालने में काफ़ी सहायक साबित होता है। अगला बड़ा उपचार, नींबू को काटकर उसमें नमक, काली मिर्च और चीनी भरकर गर्म कर ले 1 गिलास में, और इसे पीने से काफ़ी लाभदायक साबित होगा। नींबू को काट ले, थोड़ा सा नमक, काली मिर्च और शक्कर हल्का सा आधा गिलास में इसको गर्म कर ले, उसे पी जाएं। वो आपके खांसी के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। अगला बड़ा उपाय, सेव को पकाकर 1 गिलास रस निकाल ले और उसे मिश्री मिलाकर खाएं। उससे काफ़ी खांसी पीड़ित व्यक्तियों के लिए लाभदायक साबित होगा। अगली बड़ी बातें, अंगूर कैसे खांसी पीड़ितों के लिए प्रभावित करता है, लाभ पहुंचाता है। अंगूर को नियमित सेवन करने से फेफड़े की श्वसन नली को साफ करने में काफ़ी सहायक साबित होता है। अगला बड़ा उपचार, आंवला को पीस लें, उसमें शहद मिलाकर उसे चाटें हमेशा, उससे खांसी तुरंत आराम हो जाएगा खांसी से। अगला बड़ा उपचार, शलगम को उबालकर छानकर उसमें चीनी मिला लें, उसको पिए, उससे खांसी से आराम मिलता है। बादाम, यदि खांसी बलगम जैसा हो तो बादाम को चबा कर खाएं, जिससे आपका बलगम निकालने में काफ़ी सहायक साबित होता है। अगली बड़ी बातें जो खांसी के लिए काफ़ी प्रभावित करता है। गन्ना, 1 गिलास गन्ने का रस नित्य 2 बार सेवन करें, इससे खांसी पीड़ित व्यक्तियों के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होता है। तरबूज, सूखी खांसी में तरबूज का सेवन काफ़ी लाभकारी साबित होता है। अगली बड़ी बात है, खजूर का सेवन करने से भी सूखी खांसी से काफ़ी आराम मिलता है। तो मैं आप सभी से बताना चाहूँगा, आंवला, अदरक, शलगम, बादाम, गन्ना, तरबूज, खजूर, नींबू, सेव, अनार, मौसमी, नारंगी, नारियल, ये सब सारी चीज़ें हैं जो खांसी पीड़ित व्यक्तियों के लिए काफ़ी आराम दिलाने में सहायक साबित होता है। आप इन व्यंजनों का, इन फलों का सेवन करें, जिससे खांसी में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। तो आप सभी से मैं बताना चाहूँगा कि अगर मेरा वीडियो से आप लोगों को सही लगे, आप लोगों को फ़ायदा पहुँचाए किसी भी व्यक्तियों को, कृपया करके ये वीडियो को शेयर करें, ताकि कोई दूसरा लोग, आपका कोई फ्रेंड, उनको मदद हो सके और वो अपने दोस्त को या किसी को भी ये खांसी से या किसी भी रोग से लड़ने से वो बचाव कर सकें। सो I would like to thank you to all of viewers. Kindly subscribe to this channel and share to all of your friends and with all of colleagues to get benefit from all of my video. So मैं चाहूँगा कि आप लोग इसे सब्सक्राइब करें। हेलो एवरीवन, हेल्थी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ खांसी से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। खांसी का क्या कारण है, खांसी का लक्षण क्या है, कैसे इंडिकेट करे कि ये खांसी होने वाला है और इसका क्या उपचार है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा खांसी का कारण क्या है। खांसी का मुख्य कारण है प्रदूषण।
सर्दी जुकाम फ्लू एलर्जी एवं गले का संक्रमण होने से ये